प्रश्न 1, आग बरसाने वाला पेड़ किस देश में पाया जाता है? आपका ऑप्शन है ए अमेरिका में, बी जापान में, सी भारत में, डी मलेशिया में। आपका राइट ऑप्शन है डी मलेशिया में। प्रश्न 2, वह कौन सा पक्षी है जो घोंसला नहीं बनाता? आपका ऑप्शन है ए सारस, बी मोर, सी तोता, डी कोयल। आपका राइट ऑप्शन है डी कोयल।